एक दिन किसान ट्रैक्टर चलाने जा ही रहा था कि किसान का ट्रैक्टर खुद स्टार्ट हो गया। हॉर्न मारते हुए बोला, चल भाई, रेसिंग का टाइम। ट्रैक्टर खेत से सड़क पर, सड़क से नाले पर, फिर गांव के चबूतरे पर चढ़ा। किसान पीछे पीछे पसीने में भीगा चिल्लाता रहा, अरे रुक जा, डीजल तेरे बाप का थोड़े है। आखिर ट्रैक्टर थक कर रुका और बोला, वार्म अप हो गया, काल से जिम भी चलेंगे। गांव वालों ने उसका नाम रखा, फास्ट फ्यूरियस ट्रैक्टर। फिर भी ट्रैक्टर के लिए किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।